हेलो एंड व्हाट्सअप गाइस, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल अंश टेक सॉल्यूशन में। अगर आप भी परेशान हो, अगर आपका माइक क्रैकलिंग साउंड या आपका माइक अजीब सा साउंड कर रहा है, आप अपने माइक को पीसी में ज्वाइन किए हो और आपका माइक बहुत अलग सा साउंड कर रहा है, क्रैकलिंग साउंड कर रहा है या साउंड करना है, तो उसका सल्यूशन है मेरे पास। बहुत सारा वीडियो मैंने देखा और वो सब वीडियो में, किसी भी वीडियो में मैं जो सल्यूशन लेके आया वो सल्यूशन किसी भी वीडियो में नहीं बताया गया है। तो चलिए देखते हैं वो क्या है। वो एक ही सेटिंग आपको करना है जिससे आपका माइक का प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं वो माइक का प्रॉब्लम क्या है। तो ये मैंने खुद के माइक के ऊपर ट्राई किया था, मेरा भी माइक ख़राब ही था, तो मैंने सॉल्व किया और वही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। आपको अपने स्क्रीन पर सबसे पहले आपका स्टार्ट मेन्यू में सर्च मेन्यू स्टार्ट मेन्यूज में जाना है। उसके बाद आपको कुछ नहीं टाइप करना है, ट्रबल बूस्टिंग जो एप्लीकेशन वो है वो खोलना है। वो सिंपली आप टी दाबेंगे तो भी आ जाएगा। आपको सिंपली इधर ट्रबल बूस्टिंग लिखना होगा। तो ट्रबल बूस्टिंग लिखता हूँ मैं, सिंपली इधर ओपन करता हूँ ट्रबल बूस्टिंग को। आपका माइक्रोफोन का सेटिंग जो है ठीक करना है, माइक्रोफोन का जो आपका प्रॉब्लम है वो ठीक करना है, तो आपको ये ट्रबल बूस्टिंग खोलना पड़ेगा। उसके बाद ये ओपन होने के बाद आपको व्यू ऑल में क्लिक करना है। व्यू ऑल में क्लिक करने के बाद आपको शो हो ही रहा होगा इधर प्लेइंग ऑडियो को। तो आपको कुछ नहीं, आप क्या होता है बेसिकली, आप ऑडियो जो है सीपीयू में या अपने लैपटॉप पे लगाते हो स्टार्टिंग में, तो वो अपडेट नहीं होता है, इसलिए वो क्रैकलिंग साउंड थोड़ा होता है। आप उसको अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के लिए सिंपली आप प्लेइंग ऑडियो जो है, प्लेइंग ऑडियो को आप क्लिक कीजिए। प्लेइंग ऑडियो में जैसे ही आप क्लिक करेंगे, इधर आपको इधर प्ले साउंड एंड अदर ऑडियो सच एस म्यूजिक फाइल्स, ये मैंने थोड़ा सा अपडेट किया हुआ है, तो भी मैं फिर से अपडेट करता हूँ। फिर मैं इधर नेक्स्ट क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद जो आपका प्रॉब्लम है माइक में, जो भी प्रॉब्लम है आपका, वो प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा और आपका वॉइस क्लियर हो जाएगा। तो आपसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अभी मेरा पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और ये होने के बाद आप सिंपली इधर क्लोज कर दीजिएगा। उसके बाद 101% आपका जो माइक का प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो गया होगा। एक बार आप सीपीयू जो है आपका कंप्यूटर या लैपटॉप एक बार आप शट डाउन करके फिर से ऑन कीजिए। आप देखिएगा एक नया माइक और नया वॉइस के साथ आप पाइएगा। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक आपने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।